क्या आप जानते हैं कि तोते लाखों सालों से ज़मीन पर मौजूद हैं? ये रंग बिरंगे परिंदे सिर्फ खूबसूरत ही नहीं बल्कि इंतहाई होशियार भी हैं। उनकी मजबूत चोंच और तेज़ ज़हानत ने उन्हें ख़तरात से बचाए रखा। तोते दूसरों की आवाज़ें नकल कर सकते हैं, जिससे वो दुश्मनों को धोखा दे सकते हैं। ये झुंड में रहते हैं, एक दूसरे को खबरदार करते हैं और मजबूत समाजी बंधन रखते हैं। उनकी उड़ने की सलाहियत और मुख्तलिफ आवाज़ों को सीखने की खूबी ने उन्हें आज तक जिंदा रखा है। इसीलिए तोते कुदरत का एक हैरत अंगेज शाहकार है।